हेलो फ्रेंड्स, शिवम IT सर्विस में आप सभी का स्वागत है। आज फिर हम आए हैं एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू सिस्टम के साथ। हमारा ये एक मिनिमम बजट में हमारा एक सिस्टम है जो कि हम ये बनाएंगे Ryzen 3 का जो OEM CPU आता है 4350G। जो ये CPU देख सकते हैं, ये लूज में CPU आता है इस तरह से, और इसके साथ में फ़ैन भी आता है। ये फ़ैन के साथ में हम बनाएंगे। इसके साथ हम यूज़ करेंगे आपका Asus का A320MK मदरबोर्ड, और इसके साथ हमारा यूज़ होगा ये क्लियन का 920 SMP बोल के आता है। ये SMP हम यूज़ करेंगे इसमें, और साथ में इसके साथ यूज़ करेंगे हम लोग SSD NVMe 256GB कलरफुल का। उसके साथ हम मेमोरी यूज़ कर रहे हैं कुर्सेल का 8GB 3200 MHz का ये रैम है। और साथ में हमारा एक ये जेब्रॉनिक्स का कैबिनेट है, और इसके साथ हमारा 22 इंची एसर का मॉनिटर है, और साथ में हमारा ये कम्बो कीबोर्ड एंड माउस है HP का। और बने रहिए आप हमारे वीडियो के साथ, देखते रहिए। बाकी हम आपसे मिलते हैं हमारा पूरा असेंबल कंप्लीट होने के बाद। तो अभी हमारा असेंबलिंग पूरा कंप्लीट हो चुका हुआ है, हमारा सिस्टम बन के रेडी हो चुका हुआ है, आप देख सकते हैं। तो फिर से हम आपसे मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू सिस्टम के साथ। बने रहिए आप हमारे चैनल पर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।